इस अनाउंसमेंट को सुन करके परेशान हो चुके हो, एक सेटिंग कर लेना है, उसके बाद ये जो प्रॉब्लम है सॉल्व हो जाएगा। चाहे आपके पास रियलमी का, ओप्पो का या फिर वन प्लस का फोन ही क्यों ना हो, तीनों फोन के अंदर ही ये ट्रिक या फिर आप सेटिंग बोलो काम करेगा। बहुत ही ईजी है। सो चलिए वीडियो को करते हैं स्टार्ट। सबसे पहले गूगल प्ले स्टोर पर जाना है, सर्च बार पर क्लिक करके और डायलर सर्च कर देना है। ये ऐप आपको देखने के लिए मिल जाएगा। इस ऐप को आपको इंस्टॉल कर लेना है। और हाँ, यहाँ पर ध्यान में आपको रखना है कि आपके फ़ोन के अंदर जो एंड्रॉयड वर्जन है वो एंड्रॉयड 12 या फिर उससे ऊपर होना चाहिए। आप अपने फ़ोन पर जा करके चेक कर सकते हैं। सेटिंग्स पर आपको जाना है और अबाउट फ़ोन के अंदर आपको अपने वर्जन को चेकआउट कर लेना है। अगर एंड्रॉयड 11 है तो आपको ये ऐप जो है डाउनलोड करने का जो ऑप्शन है वो नहीं मिलेगा। सो इस ऐप को आपको इंस्टॉल करने के बाद ऐप को ओपन करना है। ओपन करने के बाद ये डिफ़ॉल्ट ऐप करने के लिए बता रहे, तो ओके पर प्रेस करके ये जो सेट डायलर है इसको आपको ये जो ग्रीन कलर का है इस पर सिलेक्ट करके कर देना है। इस पर क्लिक आप जब भी करोगे तो एक्सेस मांगे, एक्सेस आपको दे देना है। और देने के बाद आपका फ़ोन जो डायलर है वो उस तरीके का ही ये डायलर अभी ओपन होकर आ जाएगा। अभी भी आपको दिक्कत हो सकता है, तो इसलिए आपको इस ऐप के जो ऐप इन्फो है, ऐप इन्फो आपको मिल जाएगा। आपको ऐप को थोड़ी देर के लिए प्रेस करके रखना है और ऐप इन्फो मिल जाएगा। जाने के बाद जो परमिशन है माइक का अगर ऑन करना नहीं है, कोई भी ऑप्शन अगर ऑन करना नहीं है लोकेशन को छोड़ करके, तो आपको ऑन कर देना है। और ऑन करने के बाद जो पुराना वाला ऐप है, मतलब जो डायलर है, उस डायलर को आपको प्रेस करके रखना है, डिसेबल कर देना है। डिसेबल पर मैंने क्लिक कर दिया, अभी ये डिसेबल में कर देता हूँ। और दूसरा जो आपके पास ऐप है, इस ऐप को आपको ओपन करके देख लेना है सही तरीके से चल रहा है कि नहीं। इस ऐप से मैं आपको कॉल करके दिखाता हूँ, तो कॉल करते हैं। रिकॉर्ड पर मैं प्रेस कर रहा हूँ और कोई भी जो है यहाँ पर साउंड सुनने के लिए नहीं मिल रहा है, मतलब अनाउंसमेंट जो है वो बंद हो चुका है। आपको ये वीडियो कैसा लगा है मुझे कमेंट पर बताइए, और वीडियो पसंद आने पर लाइक कर देना। चैनल पर अगर आप नए आए हो, चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को ऑल पर दबाना ना भूलिए। सो मिलते हैं किसी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।